रात के वक्त मीमो और टटो, दो शरारती चूहे, फरेज में घुस गए। उन्होंने अंडे निकाले और गेंदों की तरह खेलने लगे। पकड़ो, मीमो चलाया। चटाख, अंडे टूटने लगे। कचन अंडे से भर गया। दोनों कहकाए लगाते रहे। फिर उन्होंने फरज में तरबूज देखा। ये तो बड़ा खजाना है, टटू बोला। दोनों ने तरबूज कुतरना शुरू किया। रस टपक रहा था। थक कर वो साथ लेट गए, खुश और पेट भरे। अखलाकी सबक: हंसी खुशी के लम्हे छोटी शरारतों में भी मिल सकते हैं, बस हद में रहकर।